अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल है। आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करूँगी, अदरक की ऐसी ये जो है ना कैंडीज़ शेयर करूँगी कि जो हर घर की ज़रूरत है। नज़ला ज़ुकाम हो, खांसी हो, बलगम हो, तो उसका फ़ौरी इलाज आप इस कैंडी से करें। और इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो इतने जो है ना सादा से और घर के अंदर मौजूद हैं कि आप बआसानी बना सकते हैं। तो एक बड़ा टुकड़ा अदरक का ले लेना है और इस तरह से आग के ऊपर आपने इसे जला लेना है। जब इसकी ऊपर वाली स्किन थोड़ी ब्लैक हो जाएगी तो उसके बाद जो है ना ये अदरक आपने छील लेनी है अच्छे से। और नेक्स्ट फिर आपको मैं बताती जाऊंगी कि किस तरह से आपने ये कैंडीज़ बनानी है, कैसे स्टोर करनी है और किस तरह से आपने इन्हें इस्तेमाल करना है। तो अच्छे से अच्छा आप कफ़ सिरप ले लें और जो है कोई भी आप मेडिसिन ले लें, लेकिन अगर आप उसके बदले में ये रेमेडी इस्तेमाल करेंगे ना तो यकीन माने आप मुझे दुआएं देंगे और आप इसे घर पे बनाकर रखने पर मजबूर हो जाएंगे। इसके इतने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ये देखें, अदरक को अच्छे से जला लेने के बाद अब इसका छिलका हम रिमूव कर लेंगे। थोड़ी सी ये सॉफ्ट हो चुकी है। इसके जो जूसेस हैं अदरक के अंदर जो रस है वो अभी जो है ना एक्टिव हो चुका है। हल्की सी ये अभी भी गर्म है, लेकिन इस तरह से इसके स्लाइसेस बना लेंगे। और अब देखें, इसको कट करना भी थोड़ा इजी है क्योंकि थोड़ी सी ये सॉफ्ट हो चुकी है। तो ये देखें, इस तरह से आपने इसके स्लाइसेस बना लेने हैं। अब आपने एक ब्लेंडर लेना है और उसके अंदर इन स्लाइसेस को डाल के आपने ब्लेंड कर लेना है बहुत अच्छे से। अगर ये ब्लेंड ना हो रहा हो तो थोड़ा सा पानी आपने ऐड करना है, जस्ट 2 से 3 टेबल स्पून, ताकि ये अच्छे से ब्लेंड हो जाए। तो मैंने भी ये देखें यहाँ पे इतना सा इसको ब्लेंड किया है विदाउट पानी ऐड किए। अभी तकरीबन 2 चम्मच मैंने जस्ट इसमें पानी के ऐड किए हैं ताकि अदरक बहुत अच्छे से हमारी ब्लेंड हो जाए। ये फ्लू के लिए और खांसी के लिए इतनी बेहतरीन रेमेडी आप तैयार कर लेंगे घर में कि जो है ना आप हर साल ये बनाएंगे जब भी सर्दियाँ आएंगी। तो यहाँ पे आपने एक पैन में देसी घी का 1 चम्मच जस्ट आपने ऐड करना है और जो अदरक को आपने ब्लेंड किया है उसे आप इस पैन में ऐड कर देंगे। तो अब आपने चूल्हा थोड़ा-सा स्लो कर देना है और उसके ऊपर आपने इसे कुक करते जाना है ताकि तमाम पानी इसका रिड्यूस हो जाए, अदरक अच्छे से कुक हो जाए। तो ये देखिए, इस तरह से बराबर चम्मच चलाते जाएँ और आपने इसको पका लेना है। हल्का-सा इसका कलर भी चेंज होने लग जाएगा और जो मॉइस्चर है वो भी इसके अंदर जो है रिड्यूस हो जाएगा। तो ये देखें, अच्छे से चम्मच चलाना है ताकि अदरक जले ना। तो ये जो रेमेडी है इससे अगर आप लेना शुरू करेंगे ना, ये जो कैंडीज़ इससे बनाएँगे, तो सारा बलगम जो है वो भी निकलना शुरू हो जाएगा खाँसी में और खाँसी से भी आपको आराम आएगा, गला भी आपका बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तो बस इसे आपने मुँह में रख लेना है ये कैंडी को और आपने इसको चूसते जाना है। तो ये देखें जी, अदरक हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अब इस स्टेप पे ये देखें, इसके अंदर जो मसाले जाएँगे ना वो देख लें आपने। काला नमक है, हल्दी है और काली मिर्च है। तो हाफ़ टी स्पून आपने इनका ऐड करना है। इसमें जो अदरक डालेंगे वो भी, उसकी भी प्रॉपर्टीज़ जो है बहुत ज़्यादा उसको रेशे को तोड़ने के लिए बेहतरीन है। अभी यहाँ पे मैंने बिल्कुल देसी जो गुड़ होता है वो एक छोटा बाउल तोड़ के इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो बिल्कुल लो फ्लेम कर देना है ताकि गुड़ जो है इसके अंदर खुद ही मेल्ट होना शुरू हो जाए। अच्छा, तो जो काली मिर्च इसमें ऐड करेंगे उसकी भी प्रॉपर्टीज़ ऐसी हैं कि वो भी आपको गरमाइश देती है, आपके गले को साफ़ करती है, आपका बलगम जो है उसको पतला करके निकालती है, खांसी में आपको आराम देती है। तो ये तीनों जो स्पाइसेस हैं इन्हें आपने ऐड कर देना है। बस आपने इनकी जो क्वांटिटी है वो इतनी ही रखनी है, ज़्यादा नहीं करनी। काला नमक और हल्दी और साथ में काली मिर्च, बस 3 चीज़ें हैं। अब थोड़ी देर पकाया है ना तो ठंडा पानी ले लेना है और थोड़ी-सी इसकी जो है ना एक छोटा-सा ये डाल के आप चेक करेंगे, अगर ये च्यूई सा हो चुका है तो इसका मतलब है अब ये रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे ये देखें, बिल्कुल ये रेडी हो चुका है क्योंकि वो बिल्कुल जैसे च्यूई होता है तो उस टाइप की उसकी कंसिस्टेंसी हो चुकी है। बस अब यहाँ पे मेरे पास ये एक मोल्ड मौजूद है, इसमें मैं डालूँगी। अगर आपके पास मोल्ड मौजूद नहीं है तो आप ऐसे ही इसको जो है ना किसी भी चीज़ पे स्प्रेड कर लें और बाद में इसको टुकड़ियों में आप काट लें, छोटी-छोटी सी गोलियाँ सी बना लें
जो आप चाहें उस तरह से आप इसको इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये इसे डाल के तो आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे, ये खुद ही ठंडी होके तो जो है ना जम जाएंगी और फिर इनको हमने अलग कर लेना है और इन गोलियों को हमने रात में जिसे भी खांसी आ रही है, जिसको बहुत ज़्यादा बलगम हुआ है, तो ये बहुत ही बेहतरीन रेमेडी है, तो आपने इसे यूज़ करना है। ये देखें जी, अब इसको ठंडा कर लिया है, अब मैं इसे आपको निकाल के दिखाती हूँ। तो बहुत ही ज़बरदस्त इनका टेस्ट भी होगा। ये देखें कितनी ज़बरदस्त हमारी ये बार्स रेडी हुई हैं। अब इसे मैं तोड़ लूँगी, बहुत ईज़िली ये टूट जाएँगी। जिस तरह से ये कोई पतीसा सा होता है उस टाइप की ये बनेंगी। ये देखें बहुत ईज़िली टूट रही हैं। बस आपने इन्हें यूज़ करना है। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।